9 मार्च 2022 ये वो दिन था जिस दिन भारत से एक ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर हो गया था और पाकिस्तान की मियां चानू इलाके में गिरा था। इसका कोई कैजुअलिटी नहीं हुआ, पर पाकिस्तान इसके ऊपर भारत सरकार से जवाब मांग रही थी। भारत सरकार ने 3 एयरफोर्स ऑफिसर जो उस इलाके पे तैनात थे उसे फायर कर दिया। इस मिसाइल मिसफायर को पाकिस्तान की एयर डिफेंस सिस्टम रोक ही नहीं पाई, जो कि चाइनीज मैन्युफैक्चर्ड एयर डिफेंस सिस्टम थी, जो कि चाइनीज एयर डिफेंस की वर्ल्ड वाइड बेइज्जती हो गई। सो गाइस, आप लोग वीडियो तो देख लेते पर सब्सक्राइब नहीं करते। अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करिएगा तो हम आपके लिए लेटेस्ट अपडेट कैसे लाएंगे।